Hello students, here is your Joita ma'am and today we discuss about the alkene for class 11. Dekho, alkene is a hydrocarbon. We know the hydrocarbon we can classify in two categories, saturated and unsaturated, and another category also can consider as aromatic hydrocarbon. Whatever it is, the saturated hydrocarbon, anonymously known as the alkene or paraffin, having the general formula CnH2n+2. You know N equal to 1, CH4 methane, N equal to 2, C2H6 ethane, like this. Today mainly we will discuss about the preparation of the different alkanes. Okay, the number one preparation which is very very important for your exam, that is Urge reaction. Urge reaction, name reaction can come and maybe the types of problem based question also can come from this. That is the Urge reaction. What is Urge reaction? Now, whenever alkyl halides are reacts with the metallic sodium in the presence of dry ether, okay, then alkene is produced. See, alkyl halide RX, it is treated with the metallic sodium and we take another molecule of the alkyl halide. Humne just isko reverse karke likhe hai samjhane ke liye. And medium is a dry ether medium. It is dry ether medium. What happened? Now this NaX, it will be removed and we just combine these two R and R. So we get the higher alkyl plus 2 NaX. Suppose R equal to CH3 and your X equal to bromine. Then what is the reaction? Now CH3Br plus sodium plus again one molecule of CH3Br, just writing fashion is tarahogi, in dry ether medium, you again remove this NaBr and see CH3 single bond CH3, that is your ethane. One thing, this is very remarkable, we have started with the one carbon and we get the double carbon. So I have told you, that is we always get the higher alkane by this Urge reaction. Okay. Now, limitations of this reaction. The first limitation is, you can't prepare methane, that is CH4, by this method. Why? Because, suppose you want to prepare ethane, then swabhi break karogi idhar se, tumhari starting material kya hogi na, CH3Br and CH3Br. Suppose tumko banana hai butane. Butane means CH3, CH2, CH2, CH3. तो जस्ट तुम आधा पोर्शन से रिवाइज करोगे, तुम्हारी स्टार्टिंग मटेरियल क्या होगी, CH3CH2Br, CH3CH2Br एंड सोडियम. बट इफ यू वांट टू प्रिपेयर मीथेन, इट इज इम्पॉसिबल बिकॉज यू कांट ऑब्टेन हाफ सी. सो दिस इज द फर्स्ट लिमिटेशन ऑफ Urge रिएक्शन. सो फर्स्ट लिमिटेशन ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, वी कांट प्रिपेयर मीथेन बाय दिस रिएक्शन. मीथेन हम लोग बना नहीं सकते क्योंकि आधा आधा कार्बन लेके तो हो नहीं सकता. और एक लिमिटेशन है किसी पर्टिकुलर रिएक्शन का, दैट इज ऑड नंबर ऑफ कार्बन कंटेनिंग एल्केन हम लोग इस मेथड में बना नहीं सकते. वी कांट नेवर प्रिपेयर द एल्केन हैविंग ऑड नंबर ऑफ कार्बन. क्यू एग्जांपल्स देख लो, क्यू के ऊपर क्वेश्चन आती है. व्हाई? सपोज यू वांट टू प्रिपेयर दिस कंपाउंड, दिस इज योर प्रॉपिट कंटेनिंग 3 कार्बन एटम, दैट इज ऑड नंबर. How can you prepare this compound by the Urge reaction? Suppose हम compound को ऐसे सोचते हैं, बीच से break करेंगे. मेरा starting material है CH3Br plus 2 sodium plus BrCH2CH3. That is ethyl bromide is portion, methyl bromide is portion. बीच में मेरा sodium, dry ether medium अगर हम use करेंगे, तो आराम से we have prepared this compound properly. तो problem कहाँ पे है? प्रॉब्लम है कहां पे? प्रॉब्लम है देखो, जब बीकर में हम लोग रिएक्शन करते हैं, गिन के एक मॉलिक्यूल तो नहीं डालते हैं, हम लोग क्या करते हैं, कुछ मॉलिक्यूल कुछ अमाउंट ऑफ मिथाइल ब्रोमाइड दे देते हैं, कुछ अमाउंट ऑफ इथाइल ब्रोमाइड दे देते हैं, और कुछ अमाउंट में तो लाखों मिलियन मॉलिक्यूल्स होती है ना. तो देखो जैसे कि मिथाइल ब्रोमाइड एंड इथाइल ब्रोमाइड मॉलिक्यूल जब आपस में मिले तब ये प्रोपेन बना दिए, लेकिन घूमते घूमते दो मिथाइल ब्रोमाइड मॉलिक्यूल भी तो आपस में मिल सकते हैं, क्योंकि वी हैव एडेड
the so many molecules of methyl bromide, so many molecules of methyl bromide. तो अगर ऐसे हो जाए तो in that case we get C ethane, CH3 single bond CH3. In the similar way, विकार में घूमते घूमते कभी ये इथाइल ब्रोमाइड्स भी तो आपस में मिल सकते हैं, दैट इज BrCH2CH3, एंड इन दैट केस वी विल गेट CH3CH2CH2CH3, दैट इज ब्यूटेन. सो इंस्टेड ऑफ गेटिंग ओनली प्रोपेन वी गेट प्रोपेन इथेन ब्यूटेन, सो मेनी मिक्सचर ऑफ एल्केन्स. एंड इस एल्केन के मिक्सचर से एक एल्केन को सेपरेट करना बड़ी टफेस्ट जॉब है, क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट इन लोग के बहुत नजदीक नजदीक है. सो वी शुड अवॉइड उर्ज रिएक्शन फॉर द प्रिपरेशन ऑफ नंबर वन मीथेन एंड नंबर टू द एल्केन कंटेनिंग ऑड नंबर ऑफ कार्बन एटम्स. नाउ वी कम टू द सेकेंड मेथड बाय द रिडक्शन ऑफ एल्किन हैलाइड. वी हैव टू चेंज द एल्किन हैलाइड in the presence of zinc and HCl, then we get the alkene. Now matter of question is how, कैसे हो रहा है? देखो एक ही बीकर लेंगे, उसमें सबसे पहले हम एल्किन हैलाइड डालेंगे, उसके बाद जिंक ग्रेनुअल्स देंगे और ऊपर से HCl डाल देंगे. ठीक है, सबसे पहला रिएक्शन होगी इन बिटवीन द जेडन एंड HCl एंड दे विल फॉर्म जेडन Cl2 एंड नेसेंट हाइड्रोजन. नेसेंट हाइड्रोजन मतलब हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बनने की जस्ट पहली वाली स्थिति, एटॉमिक हाइड्रोजन. दिस इज वेरी वेरी एक्टिव, ठीक है, वेरी गुड रिड्यूसिंग एजेंट. नाउ दिस RX कम डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद दिस नेसेंट हाइड्रोजन, क्योंकि ये सारे चीज एक ही बीकर के अंदर है. ऐसा नहीं ये बाहर में नेसेंट हाइड्रोजन बना के हम इस बीकर में ले आएंगे, That is impossible. Everything should be done in this beaker. ठीक है, तो तुरंत, क्योंकि इसके resistance ज्यादा दिन, मतलब existence ज्यादा दिन तक नहीं रहती है, just a fraction of seconds के लिए रहती है, फिर H2 बन जाते हैं. So उसी समय reaction कर देते हैं and you will get the RH plus HX. ठीक है, now R के जगह पे सोच लो तुम मिथाइल एंड X के जगह पे तुम कुछ भी सोचो, मानो क्लोरीन ब्रोमीन कुछ भी सोचो, तो यू गेट CH3Cl प्लस दिस टू नेसेंट हाइड्रोजन. नेसेंट हाइड्रोजन कमिंग फ्रॉम जेडन एंड HCl, तो CH3 एंड 1H मिलके क्या बनेगा CH4 एंड अनदर हाइड्रोजन एटम रिमूव कर देंगे किसको, क्लोरीन को, एंड इट विल फॉर्म द HCl. तो बाय दिस मेथड यू कैन प्रिपेयर मिथेन ऑल्सो जो ऊर्ज में नहीं बना पा रहे थे. द थर्ड मेथड इज फ्रॉम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन. देखो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन इथीन भी हो सकते हैं, इथाइन भी हो सकते हैं. तो सपोज वी हैव स्टार्ट फ्रॉम इथीन, CH2 डबल बॉन्ड CH2, दिस इज योर इथीन यू नो, एंड इथीन इट इज अनसैचुरेटेड डबल बॉन्ड. अनसैचुरेशन इज प्रेजेंट बिकॉज डबल बॉन्ड हियर, वन बॉन्ड इज सिग्मा एंड अनदर बॉन्ड इज पाई, एंड यू नो पाई बॉन्ड इज वीक इन नेचर, सो दिट इज reduces by hydrogen in the presence of either palladium catalyst or platinum catalyst or nickel catalyst, and it should be heated. Okay, then what happened? Now this pi bond will remove. अब देखो pi bond जब remove हो जाती है, ये CH2 इधर भी single bond CH2, तो carbon के ये दो हाथ क्या है, खाली है. इस दोनों हाथ पे कौन घुस जाएगी, that is a hydrogen. So you get the saturated hydrocarbon, that is ethane. ठीक है, this reaction is actually the addition of hydrogen, but you can say hydrogenation reaction. And this catalyst, कोई भी catalyst लिखना है, और catalyst hydrogen को पहले अपने surface में adsorb करते हैं, फिर उसी surface में ethane को चिपकाते हैं, दोनों में रिएक्शन होती है, इथेन बनते हैं, फिर डिसॉर्प्शन हो जाती है जो सरफेस फेनोमेना होती है. ठीक है, तो ये कैटलिस्ट के तरह काम करते हैं, और ये कैटलिस्ट की प्रॉपर्टी मेन हुई है इट कैन एडिसॉर्ब द हाइड्रोजन ऑन इट्स सरफेस एंड मदद करते हैं इस रिएक्शन के लिए, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन के लिए. दिस रिएक्शन इज ऑल्सो नोन एज द सबाथिया सैंडरसन रिएक्शन, एंड यू पीपल ऑल्सो कैन स्टार्ट दिस रिएक्शन फ्रॉम ट्रिपल बॉन्ड, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड में
only one bond is sigma and both the bonds are pi. So first you add hydrogen in the presence of any one of this catalyst and you will get this thing CH2 double bond CH2. How? एक पाई बॉन्ड ओपन हो जाती है तो देखो दोनों कार्बन का एक एक हैंड खाली एक एक हाइड्रोजन एंटर करते हैं एंड अगेन यू गिव हाइड्रोजन एंड पैलेडियम कैटलिस्ट एंड हीट अगेन दिस पाई बॉन्ड विल ओपन एंड वन वन हाइड्रोजन विल एडेड टू दिस कार्बन एंड यू गेट द सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन इथेन सो फ्रॉम एल्काइन यू कैन टेक योर एल्केन एंड देन एल्केन नाउ द फोर्थ मेथड By the decarboxylation of carboxylic acid. Okay. Decarboxylation, D means किसी को भगा देना किसको भगाएंगे ना carboxyl group को भगा देंगे carboxyl मतलब COO, CO2 group को भगाएंगे Actually, we'll start from the sodium salt of the carboxylic acid. What is actually carboxylic acid? Na RC double bond OOH. This is a carboxylic acid. ठीक है अब ये acid है तुम अगर इसको सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करवा देते हो सपोज यू डू द रिएक्शन विद एनी ओएच देन व्हाट विल बी हैपन ये हाइड्रोजन एसिड के ये है बेस के ओएच दोनों मिल के चले गए वाटर बन ले बाकी को जोड़ दो दैट इज आर सी डबल बॉन्ड ओ ओ एन ए प्लस एच टू वाटर व्हाट इज दिस दिस इज द सोडियम कार्बोक्साइलेट और इजियर वे में सोडियो सॉल्ट ऑफ द कार्बोक्साइलिक एसिड Actually, in this way, इसको लिखा जाता है O minus Na plus. मिलके whatever it is neutral. Now we start from this compound that is RC double bond O ONa. ठीक है? It is treated with the soda lime. What is soda lime? Now this is soda anyway, and lime means quick lime, calcium oxide. And calcium oxide, it is a very little amount. It has taken act as a catalyst only. Main reactive substance is sodium hydroxide. It is heated with the mixture of soda lime, that is NaOH and a little amount of calcium oxide. Then what will be happen? This R and this H, it will combine and you get RH. बाहर निकल के कौन गया देखो तो decarboxylation, that is CO2 group को बाहर करना है. तो CO2 बाहर चले गए carbon dioxide. बाकी कौन बचा? Na2O. What is Na2O? Sodium oxide. Basic oxide. CO2 क्या है? Acidic oxide. तो acid base combination में तो जानते ही हो. जे salt बनते हैं. तो this is CO2 acidic. This is Na2O basic. Combine कर दो. क्या बनेगा? Na2CO3. ठीक है? And this is your alkene. Understood? अब देखो. अगर ये R की जगह पे हम ले लेते हैं इधर CH3 सपोज तो CH3COONa व्हाट इज दिस सोडियम इथानोइक बिकॉज इथानोइक एसिड के सोडियम सॉल्ट देन व्हाट थिंग यू गेट CH3 एंड H अब CH3 एंड H दिस R की जगह पे हम CH3 बना देते हैं तो CH3 एंड H मतलब क्या है CH4 दैट इज मीथेन तो इस तरह तुम मीथेन इथेन प्रोपेन कोई भी एल्केन यू कैन प्रिपेयर बाय दिस decarboxylation reaction. Now we come to the last point that is the Kolbe's electrolysis method. Very very important. ध्यान से सुनना है. We have taken electrolyte sodium acetate in aqueous solution. This is CH3COONa. You can say this sodium acetate or sodium ethanoate. And people know electrolysis हम लोग जब भी करते हैं salt के aqueous solution लेते हैं. First you pass electricity, then what will be happen? इधर से breakdown होगी. That is you get Na plus aqua and CH3COO minus aqua. And whenever water liquid इसके ऊपर से electricity जाएगी H plus aqua and OH minus aqua. Okay? And if you take this is two molecule, so all the thing you will get two times like this. Now electrolysis हो रहा है तो कैथोड एनोड की कहानी है अब कैथोड में जाने के बारी है कौन जाएंगे कैथोड में कंपटीशन बिटवीन द Na प्लस एंड H प्लस एंड स्वाभाविक तुम जानते हो H प्लस इज लेस पॉजिटिव देन सोडियम तो H प्लस गोज टू द कैथोड जाके क्या करेंगे एक इलेक्ट्रॉन लेके ये न्यूट्रल बनेंगे क्योंकि प्लस चार्ज इसके पास है न्यूट्रल होने के लिए उसने एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किए इलेक्ट्रॉन गेन करना मतलब रिडक्शन रिडक्शन ऑलवेज टेक्स प्लेस एट द कैथोड नाउ यू पीपल हैव 2H प्लस सो
2H plus accept 2 electron forming 2H. तो 2H नहीं लिख के हम लोग क्या लिखते हैं, हाइड्रोजन गैस, इट इज डिपोजिटेड एट द कैथोड. तो इतना तक तो हो गया मेरा कैथोड की रिएक्शन. नाउ एनोड के कहानी है. अब एनोड में कंसेंट्रेशन ऑफ द एसिटेट आयन इज हाई, सो एसिटेट आयन विल गोस टू द एनोड. अब इस जगह को बहुत बढ़िया से तुमको ध्यान से देखना है. CH3C डबल बॉन्ड O, O माइनस, ऑक्सीजन माइनस है इधर, दैट इज वन इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा इसके पास. वी नो ऑक्सीजन के पास 6 इलेक्ट्रॉन होती है, जिसमें से एक इधर देके रखा है, शेयर किए है. उसके बाद देखो इधर और 3 पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. नाउ देखो इस ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन, 3, 2, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, एक इधर शेयर करके रखे है 7 इलेक्ट्रॉन, दैट इज एक इलेक्ट्रॉन नॉर्मल से ज्यादा, सो इट गेटिंग द नेगेटिव चार्ज. नाउ इट रिलीज वन मोर इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इसको न्यूट्रल होना है. तो एक इलेक्ट्रॉन रिलीज करने के बाद CH3C डबल बॉन्ड O न्यूट्रल ऑक्सीजन. तो देखो न्यूट्रल ऑक्सीजन के पास लेकिन 6 इलेक्ट्रॉन ही होगी, तो इधर था तुम्हारी 7 इलेक्ट्रॉन, इसने एक इलेक्ट्रॉन भगा दिए. अभी देखो 1, 2, 3, 4, 5, एक तो शेयर ऑलरेडी करके रखे हैं, तो अभी इसके पास 6 के 6 इलेक्ट्रॉन ही है, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन क्या है, अनपेयर्ड है. इधर अनपेयर इलेक्ट्रॉन नहीं था, तो एक अनपेयर इलेक्ट्रॉन बन गया, दैट इज रेडिकल बन गया. एंड यू नो फ्री रेडिकल, अभी इलेक्ट्रिसिटी चल रहा है, एकदम उसकी एग्जिस्टेंस ज्यादा समय के लिए नहीं है, दैट इज अनस्टेबल है. तो अभी क्या करेंगे, वो स्टेबिलिटी के लिए दौड़ेगा. कैसे स्टेबल करेगा, देखो ये जो कार्बन कार्बन बॉन्ड्स दिखाई दे रहे हैं, दिस कार्बन कार्बन बॉन्ड्स, ये कार्बन कार्बन बॉन्ड्स ब्रेक करके इस ऑक्सीजन को एडजस्ट करेगा. नाउ देखो हमने साफ सुथरे करके लिख लिए, क्योंकि इसी जगह तुमको ज्यादा जानकारी चाहिए. अब देखो ये फ्री रेडिकल क्या करेंगे, ये अपना इलेक्ट्रॉन इधर देंगे. जब दो इलेक्ट्रॉन हम लोग घुमाते हैं तो एक टोटल एरो देते हैं, सिंगल इलेक्ट्रॉन के लिए ऑलवेज यूज द हाफ हेटेड एरो. नाउ दिस कार्बन कार्बन बॉन्ड को हम लोग ब्रेक करेंगे, दिस बॉन्ड इज बिटवीन कार्बन कार्बन, बिकॉज दिस 3 हाइड्रोजन, तो इसकी प्रॉपर्टी है. तो इस बॉन्ड का एक इलेक्ट्रॉन इसको जाएगी और एक इलेक्ट्रॉन इधर आएगी. अब देखो क्या बन रहा है, ऐसा मॉलिक्यूल तुम्हारे पास कितनी है, 2 है, क्योंकि 2CH3CO- गया था, है ना, तो उससे धीरे धीरे 2CH3C डबल बॉन्ड O टट बनेगा. अब देखो ये वाली बॉन्ड पूरी तरह से ब्रेक हो चुके हैं और इस जगह पे 2 इलेक्ट्रॉन आए हैं, मतलब C डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड, दैट इज 2 मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2, 2Q, ये 2 सामने वाले 2 हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है. अच्छा अब देखो ये जो CH3 है इसके माथा पे कितने आए, 1 इलेक्ट्रॉन आए, दैट इज द डॉट. अब ऐसे CH3 डॉट कितना है, 2-2 है. तो देखो हमने इधर लिख रही हूं 2CH3 डॉट. अब ये जो 2CH3 डॉट ये तो रिमूव हो जाएगी. अब ये जो 2CH3 डॉट है ये दोनों आपस में कंबाइन करेंगे, जिसको बोलते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ रेडिकल, ठीक है. तो 2CH3 डॉट मतलब 2 कार्बन के बीच में आ गया 2 इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन मतलब 1 सिंगल कोवलेंट बॉन्ड, दैट इज वी गेट CH3 सिंगल बॉन्ड CH3 इथेन. इस कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस रिएक्शन के भी उस सेम लिमिटेशंस है, वी कांट प्रिपेयर मीथेन बाय दिस मेथड, इथेन ऑनवर्ड्स हम लोग बना सकते हैं, क्योंकि देख ही रहे हो इधर 2 फ्री रेडिकल आपस में जुड़ेगा तो एक हायर एल्केन मिलेगी. तो दैट्स ऑल अबाउट द प्रिपरेशन ऑफ द एल्केन. फॉर द प्रॉपर्टीज यू शुड कंटिन्यू विद माय नेक्स्ट वीडियो.